सो हे डियर, गुड मॉर्निंग। तो चलिए आज हम जानते हैं एचडी रोस्टर का, जावा एचडी रोस्टर का साउंड चेक करते हैं। ठीक है, इसका साउंड जो है कैसा है, इसका एग्जॉस्ट ट्विन एग्जॉस्ट है, तो इसका साउंड कैसा होगा कैसा नहीं आप सभी को सुनाते हैं। तो चलिए। ये है पावर जावा एचडी रोस्टर का। तो आप में से किसी को अगर लेना चाहते हो तो बेझिझक ले सकते हो, कोई वांदो नहीं है, कोई इशू नहीं है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। लेट्स गो।